गर्भवती गाय अपने बच्चे के साथ शहर में घूम रही होती है। तभी अचानक गाय सड़क पर गिर जाती है और जोर जोर से चिल्लाने लगती है। उसका बच्चा डर जाता है और दौड़कर एक आदमी के पास जाता है। बिलखते हुए वह आदमी को सब कुछ बताता है। आदमी उसकी बात ध्यान से सुनता है और तुरंत एम्बुलेंस को कॉल करता है। कुछ ही देर में एम्बुलेंस वहां पहुंच जाती है। डॉक्टर एम्बुलेंस से बाहर आते हैं, गाय को स्ट्रेचर पर लिटाते हैं और उसे अस्पताल ले जाते हैं। वहां डॉक्टर गाय का ऑपरेशन करते हैं और वह एक और बछड़े को जन्म देती है। उसकी पूरी परिवार बहुत खुश हो जाता है। क्या आपने अभी तक उसके बच्चे के लिए वीडियो को लाइक नहीं किया? 1 घंटे के अंदर तू करोड़पति बनने वाला है। अभी वीडियो को शेयर करके फॉलो कर दो।